अलहमदल्ला वक़ा वसलाम अला इबाद लज़ीन नस्तफ़ी या इसी तरीके से दीनी लिहाज से भी जो जिसको बेहतर लगा उसने वोट डाला बसमिल्ल रमदल वकफ़ा वसलाम इबादिल लज़ीन मुस्तफ़ी आज आठ फरवरी बरोस जुमेरात अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ी तादाद ने वोट डालकर अपनी ज़िम्मेदारी को निभाया वोट डालने गए लोगों की एक बड़ी तादाद वहाँ दिखाई दी और हर एक ने जिसको बेहतर समझा जिसको मुल्क के लिए जिसको दुनियावी तरक्की के लिहाज से या इसी तरीके से दीनी लिहाज से भी जो जिसको बेहतर लगा उसने वोट डाला याद रखिए कि वोट डालने के बाद अभी कुछ ही घंटों के अंदर रिजल्ट अनाउंस हो जाएंगे और मालूम हो जाएगा कि किसका पढ़ना भारी है और किसको हुकूमत की बाग दौड़ संभालनी है लेकिन रिजल्ट अनाउंस होने के बाद चे मैगोयाँ ना की जाएं आपस में तबसरे न किए जाएं या इसी तरीके से वोट डालने के बाद अभी तबसरे ना किए जाएं ना दूसरे से इस हवाले से कोई गुफ्तु की जाए ना पूछा जाए कि भाई आपने किसको वोट डाला जिसको जो मुनासिब लगा उसने अपनी आख़रत को सामने रखते हुए वोट डाल दिया और वोट डालने के बाद उसने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अमल किया है लिहाजा दूसरे को उसमें कोई दखल अंदाजी की कोई हक नहीं है यानी यह हर एक की अपनी क्या है ज़िम्मेदारी है जिसको उसने निभाया सही तरीके से जो भी जिसको उसने सही समझा अगर उसने गलत तरीक़े से निभाया होगा तो उसी एतबार से उसके साथ होगा और अगर इसने सही तरीके से इस ज़िम्मेदारी को पूरा किया तो अब वोट डालने के बाद आपस में एक तो तबसेरे नहीं होनी चाहिए दूसरा ये कि आपस में हमारी जो मोहब्बतें हैं हमारी जो दोस्तियाँ हैं हमारी जो रिश्तेदारियाँ हैं हमारे जो ताल्लक़ हैं वो वैसे की तरह बरकरार रहने चाहिए यानी ऐसा नहीं कि मेरी फ़ला पार्टी जीत गई फला पार्टी जीत गई फ़ला उम्मीदवार जीत गया और भाई तुमने इसको वोट नहीं दिया तुम दे देते तो वो भी जीत जाता तुम पता चला कि तुमने किसी और को वोट दिया तो इन चीज़ों का कोई भी हाँ, फायदा नहीं है कोई भी हासिल नहीं है कोई भी नतीजा बरामद नहीं होगा रिजल्ट अनाउंस हो जाएंगे कुछ ही घंटों के अंदर और आना शुरू हो जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता और फिर पता चल जाएगा कि किसने मुल्क की बाग दौड़ संभालनी है लेकिन अपनी मोहब्बतें रंजिशें और ताल्लुकात को इस एक दिन की वोटिंग की वजह से एक दिन के तरीके इंतखाब की वजह से हम क्यों जो है अपने ताल्लुकात को ख़राब कर रहे हैं क्यों अपने रिश्तेदारियों को ताल्लुकात को क्या नाम है जो निभाने का हुक्म दिया गया उसको तोड़ना है तो लिहाजा आपस में मोहब्बतें हमारी वैसी ही होनी चाहिए जैसे कि तरीके इंतबाब से पहले थी जैसे ही हम बिरादरियों का एक हिस्सा थे बिरादरियों के अंदर हमारा एक मकाम था एक इज्जत थी ऐसा ना हो कि वोटिंग के बाद हमारे आपस में ताल्लुक ख़राब हो जाएँ तो इस बात की याद रखिएगा असलम वरह वरक